छींक आना एक आम प्रक्रिया है। आज जो बताऊंगा उससे आप अगली बार छींकने से पहले सावधानी बरतेंगे। तो दोस्तों, एक मानव की छींकने की स्पीड लगभग 100 मिली प्रति घंटा होती है, लेकिन यदि आप बहुत ताकत के साथ छींकते हैं तो उससे आपकी पसलियों में फ्रैक्चर होने का चांस है। साथ ही यदि आप इसको दबाने की गलती करते हैं तो आपके सिर और गर्दन की ब्लड वेसल्स नष्ट हो सकती हैं, जिसकी वजह से आप अपनी जान से हाथ धो सकते हैं। क्या आपको यह तथ्य पता था? अगर नहीं पता था तो चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और लाइक, जिससे हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले आपको मिले। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। धन्यवाद।